जीके नंबर 25। दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? ऑप्शन ए कोयल, ऑप्शन 2 हुमिंगबर्ड, ऑप्शन 3 तोता, ऑप्शन 4 कबूतर। आपके पास सही उत्तर देने के लिए 5 सेकंड है। आपका समय समाप्त होता है। अगर आपको इसका उत्तर पता है तो कमेंट में बताइए, और नहीं तो इसे सेव कर लीजिए ताकि आप इसे याद रख सके। इसका सही जवाब है हुमिंगबर्ड।